बिल्ड गुड रिलेशन, लोगों से अच्छे रिलेशन बनाओ। गुड रिलेशनशिप विद योर अपलाइन, गुड रिलेशनशिप विद योर डाउनलाइन, गुड रिलेशनशिप विद योर ऑफिस स्टाफ, गुड रिलेशनशिप विद योर क्रॉस लाइन, गुड रिलेशनशिप विद योर वाइफ, गुड रिलेशनशिप विद योर हस्बैंड। ये महान रिलेशनशिप मिलती है इस बिजनेस में। ये रिलेशन बनाओ, अच्छी आदतें डेवलप करो, अपनी पत्नी को तवज्जो दो, अपने पति की वैल्यू करो, अपनी जिंदगी में जो जो तुम्हारे पास रिद्धियां हैं उन सब की कद्र करो। ये जीवन बहुत आगे, बड़े सपने होंगे तो छोटी छोटी कुकुर मुकुर से बाहर आ जाओगे।